तो हाँ जी गाइस, आज मैं आ गया हूँ अपना गेमिंग पीसी बिल्ड करवाने। कहाँ पे? K25 कंप्यूटर शॉप पे। आज राहुल भाई आए हैं हमारे पास सिस्टम बिल्ड करवाने के लिए। ठीक है, उनका सिस्टम रेडी हुआ है, ऑलमोस्ट 79,500 का सिस्टम रेडी हुआ है, जिसकी कॉन्फ़िगरेशन है Ryzen 5 है, 7600X है, B650 गेमिंग आपका 5i मदरबोर्ड है, ATX कैबिनेट गीगाबाइट है, 750 वॉट XMPS है और स्क्रीन है इनकी 165 हर्ट्ज गीगाबाइट के साथ। हाँ जी, कैसा लगा आपको सिस्टम का? कैसा किया? मेरे को यहाँ पर आके बहुत बढ़िया लगा। यहाँ इनके पास आपको सब कुछ मिल जाएगा A to Z, और आप हमारे को इसमें डिस्काउंट दोगे। देखो, वैसे तो सारे नॉमिनल से प्राइस है, इस पे कुछ है नहीं मार्जिन। बाकी जो राहुल भाई के रेफरेंस से आएगा उनको जरूर डिस्काउंट मिलेगा। तो आप भी आए अपना पीसी बिल्ड करवाने K25 कंप्यूटर शॉप पे, SU नंबर 7420C चंडीगढ़ में।